हेलो ब्रदर, गुड मॉर्निंग। कैसे हो भाई? भाई बाइक में कुछ आवाज़, ये 2-3 दिन बाइक चला था भाई, बाइक में कुछ आवाज़ आ रही थी। मैंने बाइक का सर्विस कराने के निकल दिया गैरेज। भैया गैरेज में बाइक लगाया तो ये टेस्टिंग के लिए बाइक लेके गए। बाइक में क्या प्रॉब्लम है, चला के भैया आएंगे तब ना। भाई उधर से आके इधर भैया इसको वॉशिंग के लिए धोने लगे, तो मतलब खोलने लगे अच्छे से। भाई भैया ये खोल के गाड़ी को पहले धोएंगे, ठीक है, उसके बाद गाड़ी का सर्विस करेंगे। मेरी दुल्हन देखो भाई, बाइक में धोने लगे भाई। यार भैया तो बाइक बहुत अच्छे से धो रहे हैं। बैठे बैठे मैं बोर हो रहा हूँ, तो अपना फेस दिखा रहे थे। तो भाई कैसे हो आप लोग? यहीं तो जगह में बैठ के देख रहा था कि बाइक कैसे धो रहे हैं। भाई यार बाइक तो अच्छे से धो रहे हैं। भाई गैरेज में बैठने पर होता है ना भाई, शर्ट गंदा, यानी गैरेज में आप रहोगे तो साफ सुथरा नहीं रह सकते, ठीक है। देखो भैया मस्त धो रहे हैं लेकिन। भाई ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक कर देना।